आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर MI के फोन में यहाँ पर कॉल साउंड या फिर आपको प्रॉब्लम आ रही है, कॉल आने पर आपके फोन में साउंड नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अपने फोन में सबसे पहले आप सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको चेक करना है, यहाँ पर आपको एडजस्ट वॉल्यूम में एक ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन या फिर कॉल वॉल्यूम। तो ये ऑप्शन अगर आपका इस टाइप से आपका वॉल्यूम कम है यहाँ से, तो इंक्रीज कर लीजिए, फुल कर लीजिए इस टाइप से। अब उसके बाद आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन, रिंगटोन पर क्लिक करिए। अगर आपका नन सेलेक्ट रहेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई रिंगटोन सेलेक्ट नहीं है, इस पर क्लिक करके ऑल रिंगटोन्स पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपका सेलेक्ट होगा डोंट सेट रिंगटोन, तो आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर कोई साउंड या फिर अपने फोन की कोई डिफॉल्ट रिंगटोन को। तो यहाँ पर रिंगटोन पर क्लिक करके आपकी रिंगटोन सेलेक्ट हो जाएगी और आप देख सकते हैं अब यहाँ पर आपका नन का ऑप्शन हट जाएगा और आपकी रिंगटोन जो आपने सेलेक्ट की है वो यहाँ पर आ जाएगी। अब यहाँ पर उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है, तो हो सकता है अगर आपने अपने फोन में कोई कस्टम रिंगटोन लगा रखी है, यानी कि कोई अलग से गाना डाउनलोड किया है, कोई साउंड डाउनलोड करके लगा रखा है, अगर उसका वॉल्यूम कम है तो यहाँ पर आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो एक बार आप अपने फोन की डिफॉल्ट रिंगटोन को लगाकर चेक कर सकते हैं, जिससे कि यहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि आपकी जो कस्टम रिंगटोन है उसमें प्रॉब्लम है या फिर आपको कुछ और प्रॉब्लम आ रही है। तो अगर जो आपने गाना डाउनलोड किया है उसका ही वॉल्यूम कम है, तो आपको रिंगटोन आने पर ऑब्वियसली यहाँ पर कम साउंड आएगा, तो ये जरूर आप चेक कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर अपने फोन को आप बंद करके चालू कर सकते हैं, यानी कि पावर बटन को प्रेस करके रखिए और रीबूट का जो ऑप्शन आएगा उस पर क्लिक करके फोन को रीबूट करिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है तो हो सकता है आपको चेक करना है, अगर आपके फोन का बिल्कुल भी साउंड वर्क नहीं कर रहा है, यानी कि यहाँ पर ऑडियो वर्क नहीं कर रही है या फिर मीडिया वॉल्यूम भी वर्क नहीं करता है, तो हो सकता है आपके फोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है। तो वो यहाँ पर आप अपने फोन के सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल शॉप पर जाकर रिपेयर करा सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।